बरसाती शाम में एक छोटी सी बिल्ली सड़क के किनारे कांप रही थी। 2 हफ्तों से एक लड़का रोज उसे दूध देता था, लेकिन आज वो नहीं आया। बिल्ली उसकी खुशबू वाली जगह को बार बार सूंघती और आसमान की तरफ देखकर इंतजार करती रही। 2 दिन बाद लड़का दौड़ता हुआ लौटा, हाथ में छोटा सा कंबल। बिल्ली उसके पैरों से लिपट गई, जैसे कह रही हो अब मत जाना। लड़का उसे घर ले गया। गरम कमरा, खाना और पहली बार बिल्ली चैन से सो गई। अगर कहानी ने दिल छू लिया हो तभी लाइक और सब्सक्राइब करना।